हेलो फ्रेंड्स, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल रेसिपी बाय सारास किचन। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। तो आज आपके साथ बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी शेयर करने लगी हूँ। ये रेसिपी है हैदराबादी दम बिरयानी की। बिरयानी हर घर में बनती है और सबको ही बहुत पसंद होती है, लेकिन ये इस तरीके से अगर आप हैदराबादी बिरयानी बनाएंगे तो इंशाल्लाह ताला आप पुराने सारे तरीके छोड़ देंगे। हर दाना चावल का आपका मसाले में लिपटा हुआ जब बनेगा और आपके मुंह में जाके जो रस घुलेगा ना, आप यकीन करें आप मुझे याद रखेंगे। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक मिक्सी ले लिए और उसके अंदर मैंने 1 टेबलस्पून सौंफ ऐड कर दिया है, एक खुशबूदार मसाला बनाने के लिए। हम कोई बाज़ारी मसाला इसमें इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो इसलिए हमने इसमें लिया है 1 टेबलस्पून सूखा धनिया। साथ में हर मसाला हम साबुत डालेंगे। 8 से 10 लौंग ऐड कर लीजिए। 1 टीस्पून भर के काली मिर्च साबुत ऐड कर दीजिए। इसमें 2 बड़ी इलायची शामिल की हैं मैंने यहाँ पे, और खुशबू के लिए मैंने 6 से 7 तकरीबन छोटी इलायचियाँ सब्ज़ वो शामिल की हैं। 1 टीस्पून भर के मैंने डाल दिया है ज़ीरा। 2 बादियान के फूल थे, तोड़ के डाल दिए हैं वो भी इसमें। और अब 1 से 2 पीस जावित्री के। सब चीज़ों को मैंने मिक्सी में डाल के बारीक सा पाउडर बना लिया। इसको एक साइड पे रखते हैं। लेट्स कम टू द चिकन। 1 किलो चिकन ली मैंने यहाँ पे, धो के खुश्क करके मैंने इसको कढ़ाई के अंदर ही डाल दिया है। मैरिनेशन हम इसी के अंदर करेंगे। 2 लेमन जूस सबसे पहले मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। 1 टेबलस्पून भर के जिंजर गार्लिक को मैंने चॉप करके डाला है, पेस्ट फॉर्म में नहीं डाला। 5 से 6 ग्रीन चिलीज़ ली थी, सब्ज़ मिर्चों को भी मैंने चॉप किया है। 2 टमाटर लिए चॉप करके, वो भी इसमें साथ ही ऐड कर देंगे। थोड़ा सा धनिया पत्ती, जितना आपका दिल चाहे आप इसमें डाल दीजिए। अब 1 टीस्पून काली मिर्च भर के ऐड करें। 1 टीस्पून धनिया पाउडर ऐड किया है। साथ में जाएगी आधा चम्मच हल्दी, हल्दी पाउडर फॉर्म में यूज़ की है। अब कुटी हुई लाल मिर्च मैंने 1 टीस्पून भर के डाला है। सॉल्ट इसमें मैंने डाला है 1 से 2 टेबलस्पून। अब आपकी मर्ज़ी है, आपने जितना भी डालना हो अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डाल दीजिए। जो खुशबूदार मसाला हमने शुरू में तैयार किया था वो सारा का सारा इसमें हमने डाल दिया है। खुशबूदार मसाले में हमने नमक मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया था, इसलिए वो मैंने अलग से इस वक्त डाली है। 200 ग्राम दही, यानी कि तकरीबन आधे से थोड़ी सी ज़्यादा कप बनता है, आप इसमें डाल दें। दही बहुत अच्छी वाली है, गाढ़ी है। साथ में हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। ये जितना मसाला भी बना है ना, यकीन करें ये इतना खूबसूरत मसाला हमने बनाया है, जो कि बाज़ार से जो हम बिरयानी मसाला लेते हैं वो इसके 10% के करीब भी नहीं है। तो बस इस सारे को अच्छी तरह से आपने मैरिनेट करके तकरीबन 1 घंटे रखना है। लास्ट में इसमें डालेंगे, मैंने जो प्याज लिया था उसको ब्राउन कर लिया था, फ्राई कर लिया था। आधी प्याली मैंने अभी डाली है, बाकी का हम बाद में यूज़ करेंगे। अब इसको 1 घंटा रेस्ट दें। मीनवाइल मैंने 3 ग्लास चावल सोक कर दिए हैं फॉर 40 मिनट्स। इनको हम बॉईल करेंगे। जिस ऑयल में मैंने प्याज फ्राई किया था ना, उसी ऑयल को मैंने 3/4 कप डाल दिया है, और तकरीबन 1 घंटे की मैरिनेशन के बाद हमने इसको गैस पे चढ़ा दिया है। कढ़ाई के अंदर मैरिनेट करने का ये मकसद था ताकि मैरिनेशन बिल्कुल ज़ाया ना हो और हम इसको एज़ इट इज़ फ्राई करें। तेज़ आंच पे आपने इसको फ्राई करते जाना है, बहुत ही तेज़ी में ये पकेगा। 8 से 10 मिनट आपने तेज़ आंच में ओपन में फ्राई करना है, और इसमें ये इस आपने बिल्कुल पानी यूज़ नहीं करना। अब तकरीबन 10 मिनट हो गए। अब मैं इसको कवर कर दूंगी, और 8 से 10 मिनट में इसको कवर करके थोड़ी सी लो फ्लेम के ऊपर पकाऊंगी। ये देखिए, मैंने 8 मिनट के बाद इसको अनकवर किया है। माशाल्लाह हमारा चिकन बिल्कुल सही हो गया है, बिल्कुल डन हो गया है। इसमें जितना मसाला है ये बहुत ही ज़बरदस्त क्वांटिटी में बन चुका है। इतने चावलों के लिए ये बिल्कुल अप्रोप्रिएट है। अगर मसाला कम होगा तो चावल सूखे सूखे रहेंगे, आपको मज़ा ही नहीं आएगा। इस तरह देखें आपने कि हर चावल इसके अंदर लिपटा होगा। जो एक्सेस ऑयल इसके अंदर आपको नज़र आ रहा है ना, आपने एक प्याली में निकाल लेना है। और इस तरह जिस चावलों की पतीली में हमने चावल सेट करने हैं, सबसे पहले आपने नीचे लेयर उसकी लगानी है। उसके बाद आपने चावल बिछाने हैं। चावल की एक मोटी तह आपने इसके अंदर बिछाने के बाद
दोबारा से जो मसाला चिकन का हमने तैयार किया है उसको हम इसके ऊपर लेयर लगाएंगे। ये हम तहदार बिरयानी बना रहे हैं, हैदराबादी दम वाली तहदार बिरयानी। हर लेयर के अंदर धनिया जाएगा, पुदीना जाएगा और साथ में सब्ज़ मिर्चें कटी हुई जाएंगी। लीमू के स्लाइसेस मैंने काट लिए थे, वो मैं हर लेयर के अंदर दूंगी और उसके बाद दोबारा से चावलों की तह लगाएंगे। तह दर तह हम 3 तहें लगाएंगे, हर तह में चावल होंगे, साथ में ये चिकन और उसका मसाला होगा और धनिया पत्ती और उसके साथ सब्ज़ मिर्चें और लीमू शामिल होंगे। सबसे ऊपर वाली तह के अंदर हमने जो चीज़ ऐड करनी है वो है फ्राइड ऑनियन। उसको हम निचली तह में नहीं लगाएंगे, सिर्फ सबसे ऊपर वाली तह के अंदर लगाएंगे ताकि वो दबे ना, ताकि वो हम खिला खिला ऊपर ऊपर रहे। तो बस इस तरह से हमने ये सारी तहें लगा दी हैं और इनको हमने खाली नहीं छोड़ना। इस तह के ऊपर हमने थोड़े से चावल बिछाने हैं, बस बिल्कुल थोड़े से, मोटी तह नहीं लगानी, थोड़े से चावल बिछाने हैं। और उस चावलों के ऊपर चूँकि हमने देना है इसको हल्का सा रंग भी, इसलिए हमने इन मसालों को भी कवर कर देना है और हल्का सा हमने इसके ऊपर जो हमारा बचा हुआ ऑयल था वो डाल दिया और इसके बाद हमने इस सारे ऑयल को कंज्यूम कर लेना है अच्छे तरीके से। थोड़ा सा मैंने ज़र्दा रंग घोल के इसमें ऊपर से डाल दिया है। गीले पानी से हम रुमाल को गीला कर लेंगे और अच्छे तरीके से हम इसको 8 से 10 मिनट का दम देंगे। तो ये देखें जी, हमारी मज़ेदार सी दम बिरयानी 8 से 10 मिनट के बाद बन के तैयार हो गई है। साइडों से हमेशा चावलों को खोलते हैं, दरमियान से कभी भी नहीं उठाते। तो इस तरह से इनको खोलना भी बहुत ज़रूरी होता है ताकि सारा मसाला इक्वली जो है वो मिक्स हो जाए। अब इसको रवायती अंदाज में हम डालते हैं अपनी किसी भी सर्विंग डिश के अंदर, ताकि आपको इसका पूरा मज़ा आ सके। ये देखिए माशाल्लाह कितना खूबसूरत से चावल हमारे बन के तैयार हो गया। ऑनियन रिंग्स के साथ और सलाद के पत्तों के साथ इसकी मैंने गार्निशिंग की है। जी, यकीन है आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इतनी मज़ेदार सी हैदराबादी दम बिरयानी जब आप खाएंगे तो यकीन करें आपको बहुत पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे फ़ीडबैक में अपने कमेंट्स में बताइएगा कि आपकी ये बिरयानी कैसी बनी। रेसिपी के अख्ताम पे मुझे दे इजाज़त। कीप वॉचिंग रेसिपी बाय सारास किचन and keep supporting me. Allah Hafiz.